द फ्रॉग एंड द नाइटिंगेल। तो ये कविता है एक मेंढक के जलन और एक कोयल के भोलेपन की। एक बार की बात है, एक दलदल में एक मेंढक रहता था। हर दिन वो एक पेड़ के नीचे बैठकर जोर जोर से टटरता था। उसकी आवाज इतनी बेसुरी थी कि पूरे जंगल के जानवर परेशान हो चुके थे। कभी कोई पत्थर फेंकता, कभी कोई चिल्लाता, लेकिन उस मेंढक पर कोई असर नहीं होता। उल्टा उसे अपनी आवाज पर बहुत घमंड था। कहता, ये मेरी पहचान है। फिर एक रात जब चांद आसमान में चमक रहा था, एक प्यारी सी कोयल वहाँ आई। वो पेड़ की टहनी पर बैठी और एक ऐसा मधुर गीत गाया कि पूरा जंगल चुप हो गया। हर जानवर उस आवाज में खो गया। सब तालियां बजा रहे थे, उसकी तारीफ कर रहे थे। कोयल पहली बार इतना प्यार पा रही थी। उसे बहुत अच्छा लगा, लेकिन मेंढक को ये सब बिल्कुल पसंद नहीं आया। उसे जलन होने लगी। सोचने लगा, इसकी आवाज सबको कैसे पसंद आ सकती है। अगले दिन उसने कोयल से कहा, मैं यहाँ का सीनियर गायक हूँ। तेरा गाना सुनने में ठीक है, लेकिन लंबा है और उसमें दम भी नहीं है। अगर तू चाहे तो मैं तुझे सिखा सकता हूँ। बोली कोयल उसकी बातों में आ गई। सोचा, अगर कोई सिखाने वाला मिल जाए तो मैं और बेहतर बन जाऊँ। और उसने मेंढक को अपना गुरु मान लिया। अब मेंढक ने उसे हर मौसम में दबाना शुरू कर दिया। कभी धूप में, कभी बारिश में। उसने पैसे लेने भी शुरू कर दिए और हर बार कोई न कोई कमी निकालता रहा। ज्यादा भाव मत खा, सब बिगड़ रहा है। आवाज में जान नहीं। धीरे धीरे कोयल की आवाज थकने लगी, वो कमजोर पड़ गई। फिर भी वो रोज रिहर्सल करती रही, क्योंकि उसे लगा मेंढक उसे सही रास्ता दिखा रहा है। एक दिन जब वो और जोर से गाने की कोशिश कर रही थी, तो उसके गले की नस फट गई और वही उसका आखिरी गाना बन गया। कोयल की जान चली गई। अब मेंढक ने कहा, उसकी गलती थी, उसे खुद पर भरोसा रखना चाहिए था, मेरी बातों में नहीं आना था। और अब वही बेसुरा मेंढक एक बार फिर से दलदल का इकलौता गायक बन गया। तो इस कविता से हमें ये सीख मिलती है कि दूसरों की बातों में आकर अपना असली टैलेंट मत खो। खुद पर भरोसा रखो और जो हो, जैसे हो, वैसे ही चलो।